Myself is Sapandya and today I am going to teach you English Standard 4 and Unit Number 3. The chapter name is The Kind Hearted King. Unit name is The Kind Hearted King. Today we are going to start a new lesson. Okay students, so get your book and find page number 20. The Kind Hearted King. Okay, so the meaning of the unit name is the kind hearted king means the kind hearted means who loves, who to care and who think about others, right? जो उदार दिल वाला हो, जो दूसरों को दूसरों के बारे में सोचता हो, उसे क्या कहते हैं? The kind hearted and the king meaning is ruler of the kingdom, ruler of the kingdom. Okay, one who protects his kingdom and one who helps poor and needy. He called king, the king, yani ke raja. Okay, so first of all, pay attention to this first picture. Look at the two pictures. ये जो yellow box के अंदर pictures दिए गए हैं, उसे देखिए. Look at the two pictures. What differences do you see? Make a list. Which house would you like to live in and why? Okay. So यहाँ पर दो pictures दिए गए हैं. One, first picture is a picture house, right? A small house. उसको हट भी हम कह सकते हैं. Okay. और जो दूसरा picture है, वो है पक्का house. Okay. So there are two different pictures of two houses. Okay, now we will find some differences between them. Okay, so the first difference is, can anyone tell me? Yes, obviously, the first difference is, first picture is a small house and the second picture of a house is a big house. Okay, the small house is made with bamboo, clay and wooden. Okay, जो कच्चा हाउस है वो किससे बनता है? पत्तियों से, लकड़ी से, क्ले यानी कि मिट्टी से और बाम्बूज. ओके, एंड द बिग हाउस यानी कि पक्का हाउस वो किससे बनता है? पक्का हाउस इज मेड ऑफ सीमेंट, स्टोन्स, ब्रिक्स या राइट आयरन. ओके, इन सभी को मिलाकर क्या बनता है? पक्का हाउस. द अनदर डिफरेंस बिटवीन them is there is only a one window. Okay, kacha house has only one window and pakka house has two or many more windows. Kacha house has only one room and pakka house has many more rooms to live in. Okay, the other differences are simple. जो ये जो कच्चा हाउस है वो इट लुक्स सिंपल बिकॉज इट इज मेड ऑफ वुड राइट क्ले एंड बाम्बूज एंड द पक्का हाउस इज लुक ब्यूटीफुल एंड मोर कंफर्टेबल बिकॉज इट इज मेड ऑफ सो मेनी थिंग्स राइट सो कच्चा हाउस इज लुक्स सिंपल रादर देन पक्का हाउस इज लुक्स मोर ब्यूटीफुल एंड अट्रैक्टिव ओके सो मेक अ लिस्ट आप सबको एक लिस्ट बनानी है इन दोनों के डिफरेंसेस के बारे में एंड विच हाउस वुड यू लाइक टू लिव इन द नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच हाउस वुड यू लाइक टू लिव इन आपको कौन से घर में रहना अच्छा लगेगा ओके ऑब्वियसली कौन से घर में अच्छा लगेगा रहना बड़े हाउस में इन बिग हाउस बिकॉज द पक्का हाउस इज बेटर टू लिव इन where our facilities are better preserved, okay? और जो कच्चा हाउस है उसके अपॉन में पक्का हाउस के अंदर हमारे जो फैसिलिटीज है हमारा जो कन्वीनियंस है हमारा जो कंफर्ट जोन है वो बेटर प्रिजर्व रहता है और कच्चा हाउस में जितनी पक्का हाउस के अंदर बिग हाउस के अंदर हमें जितनी फैसिलिटीज मिलती है उतनी वहाँ पर मिलती नहीं है एंड वाई आपको क्यों वहाँ पर रहना अच्छा लगेगा बिकॉज पक्का हाउस
is giving more securities and protection than kachcha house while we are facing natural disaster. Natural disaster के वक्त हमें पक्के house में पक्का house के अंदर कच्चा house से better securities and protection मिलेगा. So we like to live in पक्का house, right? Okay, now come to the point, come to the lesson. The kind-hearted king. अभी हमने जो houses के बारे में देखा तो हमारी ये जो story है, हाँ, the kind-hearted king, वो भी उसके अंदर भी कुछ house के related, कुछ building के related कुछ scenes है, इसीलिए हमने इसे देखा. Now come to the lesson, the kind-hearted king. Students, open your books. Page number 20. The kind-hearted king. So students, tell me one thing. What do you think to be a kind action? I think there are helping needy people, right? Helping people in trouble, helping an old man to cross the road, treating animals kindly, right? And helping to needy people and hungry people, right? I think those actions are called kind actions, right? And I think, hope you all have done at least one among these because you are very good children. Okay? So now our chapter, the kind-hearted king. Okay? There is a story of a king named Vikramaditya. There is a story of a king named Vikramaditya. So students, now tell me, have you ever heard the name of the king Vikramaditya? Most of you have seen TV shows or heard stories about Vikram Vetal, right? आप सभी ने TV में और फिर अपने दादी माँ से या फिर अपने पापा मम्मी से स्टोरीज सुने होंगे विक्रमादित्य के बारे में, right? तो हमें आज उसी राजा, उसी की विक्रमादित्य के बारे में यहाँ पर पढ़ना है. विक्रमादित्य is well known for his justice, courage and bravery actions. And also known for his kind-hearted nature, right? So, Vikramaditya was legendary emperor of the ancient India, okay? And Vikramaditya is a very famous king. So, we are going to learn the chapter, The Kind-Hearted King. So we are going to start to read the story, The Kind-Hearted King, and the kind-hearted king is Vikramaditya. Students, this is a graphic story. Okay, now pay attention. King Vikramaditya was well known for his justice and kindness. Justice means the act of being fair and right. न्याय के लिए, right? Justice means न्याय. Vikramaditya was well known for his justice. Vikramaditya, उसके न्याय और kindness, उदार दिल के लिए बहुत ही पहचाने जाते थे. Even gods came to him to settle their problems. Even gods came to him, यानी कि खुद भगवान भी उनके पास उनके problems, यानी कि उनकी समस्याओं के solution के लिए आते थे. In his kingdom, no one was unhappy. उनके साम्राज्य में किंगडम यानी के साम्राज्य, उनके साम्राज्य में कोई भी अनहैप्पी यानी के दुखी नहीं था. His people loved him and praised him. His people यानी के राजा की जो प्रजा थी वो उनको बहुत प्यार भी करती थी और उनकी प्रशंसा भी करती थी. Praised यानी के प्रशंसा. Once King Vikramaditya decided to build a palace on the banks of a river. एक दिन विक्रमादित्य ने सोचा कि उनको एक नदी के किनारे पैलेस यानी के बड़ा भवन बनवाना है. He ordered his minister to measure the land and start the work. उन्होंने अपने मिनिस्टर यानी के मंत्री एंड इम्पोर्टेंट ऑफिसर ऑफ द किंगडम के
Minister means an important officer of the kingdom. He ordered his minister to measure the land and start the work. उन्होंने अपने मंत्रियों से आदेश किया कि आप लैंड यानी कि जमीन की मापने कीजिए और काम स्टार्ट कर दीजिए. The laborers work hard and in a few days they finished building the palace. Laborers यानी कि hard work करने वाले मजदूर, उन्होंने अपना काम स्टार्ट कर दिया और थोड़े ही दिनों में उन्होंने पैलेस को बिल्ड कर लिया. Before showing the palace to the king, the minister decided to take a final look. मिनिस्टर ने सोचा कि पहले राजा जी को महल यानी कि पैलेस दिखाने से पहले मैं उसका एक लुक देख लेता हूँ. ठीक है, सो तो हियर आवर ग्राफिक्स आर स्टार्टिंग नाउ. फर्स्ट पिक्चर इज अ मिनिस्टर. ही लुक ओवर द विंडो एंड सेड मार्वेलस यानी कि अद्भुत. उसने विंडो के बाहर देखा महल को और एक्सक्लेम किया मार्वेलस यानी कि अद्भुत. महल को देखकर लगा कि वाह कितना वंडरफुल महल है. राइट, व्हाट इज दैट, आई डिडंट सी दैट बिफोर. पीछे जाकर उसने देखा तो कुछ अनचाहा दिखाई दिया. क्या अनचाहा दिखाई दिया, देखिए आप पिक्चर के अंदर महल के बाजू में एक छोटी सी हट है, झोपड़ी. राइट, तो उन्होंने सोचा कि मैंने ये क्या है, मैंने पहले तो ये नहीं देखा. ओके, नाउ कैन नाउ हाउ कैन अ हट बी देयर एंड हू डज इट बिलोंग टू. उन्होंने अपने एक सैनिक को बुलाया और पूछा कि ये झोपड़ी यहाँ पर कैसे है और ये झोपड़ी किसकी है. हू डज इट बिलोंग टू. ओके, तो फिर सैनिक ने क्या कहा, सर इट बिलोंग्स टू एन ओल्ड वुमन, सी हैज बीन लिविंग देयर फॉर अ लॉन्ग टाइम. सर ये जो झोपड़ी है वो एक बूढ़ी औरत की है जो कई सारे बरसों से यहाँ पर रहती है. ये फिर मंत्री ने बोला टेल द ओल्ड वुमन टू सेल हर हॉट टू अस. अच्छा एक काम कीजिए, ओल्ड वुमन को बोलिए कि वो अपनी हॉट है वो हमें सेल कर दें. ओके, सो द मिनिस्टर ट्राइड टू टेल द ओल्ड लेडी थेट हर हॉट वुड स्पॉइल द ब्यूटी ऑफ द न्यूली कंस्ट्रक्टेड प्लेस. फिर वो जो मिनिस्टर है वो गया इसके पास ओल्ड लेडी के पास और उसने कहा ओल्ड लेडी को, बूढ़ी औरत को, कि मैं आपकी ये जो हट है वो जो न्यूली बिल्ट पैलेस है, कंस्ट्रक्टेड पैलेस है, उसकी ब्यूटी को स्पॉइल यानी कि गंदा कर रहा है. महल के बारे में अगर झोपड़ी होगी तो ऑब्वियसली वो गंदा तो लगेगा ही. इसीलिए मिनिस्टर ने बूढ़ी औरत से जाकर कहा कि आपकी ये जो हट है वो न्यूली कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग की ब्यूटी को स्पॉइल कर रही है. So, but the old lady was ready to receive any punishment rather than sell the hut. लेकिन क्या हुआ? मिनिस्टर ने old lady को बताया कि आप को जो जाने वो कीमत ले लीजिए लेकिन आप आपकी हट को हमें सेल कर दीजिए ताकि हम उसे हटा कर ये जो हट आपकी बिल्डिंग की ब्यूटी को स्पॉइल कर रही है उसे सुधार सके. लेकिन लेडी ओल्ड लेडी उसने मना कर दिया. उसने कहा कि ठीक है आप जो भी पनिशमेंट यानी कि दंड आप मुझे दे वो मुझे स्वीकार्य है, वो मैं एक्सेप्ट कर लूँगी लेकिन मैं ये हट आपको बेच सकती नहीं. ओके, आई वॉन्ट टू बाय योर हट, आस्क फॉर एनीथिंग आई विल गिव इट. मंत्री ने क्या कहा कि आपको जो चाहिए वो मैं दे सकता हूँ लेकिन आप अपनी हट मुझे बेच दीजिए. फिर ओल्ड लेडी ने क्या कहा, आई एम सॉरी सर आई कैन नॉट एक्सेप्ट योर ऑर्डर ऑफर, आई लव माई हट मोर देन माई लाइफ. आई एम सॉरी सर, सर मुझे माफ़ कर दीजिए लेकिन मैं आपकी ये जो ऑफर है जो आपका प्रस्ताव है उसे स्वीकार कर सकती नहीं. बिकॉज आई लव माई हॉट मोर देन माई लाइफ, क्योंकि मुझे मेरी ये जो हॉट मेरी ये जो झोपड़ी है वो मुझे अपनी लाइफ से भी ज़्यादा प्यारी है. आई हैव लिव इन इट विथ माई लेट हस्बैंड एंड आई वॉन्ट टू डाई इन इट. मैं यहाँ पर अपने लेट हस्बैंड यानी कि अ पर्सन हु इज नो मोर यानी कि अ पर्सन जो डेड हो चुका है. उसने क्या बताया ओल्ड लेडी ने कि मैं यहाँ पर अपने हस्बैंड के साथ रहती थी और ये जो झोपड़ी है वो मैं उसी की याद में रखना चाहती हूँ और मैं मरना भी इसी झोपड़ी में चाहती हूँ. द मैटर वॉज देन टेकन टू द किंग. ये जो मामला
मैटर यानी कि मामला के लिए। जो मामला है ओल्ड लेडी वाला, हट वाला, उसको राजा के पास यानी कि किंग के पास ले जाया गया। द वाइज एंड जेनरस किंग थॉट फॉर सम टाइम। वाइज यानी कि होशियार और जेनरस यानी कि काइंड हार्टेड। ओके, उदाहरण, राजा ने उसके बारे में सोचा थोड़े टाइम के लिए और फिर उन्होंने क्या कहा। देखिए यहाँ पर ये जो पिक्चर है उसके अंदर मंत्री, किंगडम के लोग और वो ओल्ड लेडी, और वो जो चेयरपर्सन है वो है किंग विक्रमादित्य, वो सब बैठे हुए हैं। फिर ये जो मामला है वो कोर्ट में ले जाया गया और वहाँ पर किंग ने थोड़ा सोच कर जो कहा वो अब है, लीव द हर्ट वेयर इट इज। लीव द हर्ट वेयर इट इज, हर्ट जहाँ पर है वहाँ पर उसे रहने दीजिए। इट विल नॉट स्पॉइल द ब्यूटी ऑफ द पैलेस, ये पैलेस की ब्यूटी को स्पॉइल यानी कि गंदा नहीं कर रही है। रादर इट विल एड टू द ब्यूटी ऑफ द पैलेस, वजह इसके कि ये पैलेस को और ब्यूटी दे रही है, कि ये पैलेस की ब्यूटी में और सुंदरता ऐड कर रही है। फिर राजा ने कुछ शब्द कहे, वो सुनिए, डोंट फॉरगेट दैट व्हाट सीम्स अगली टू अस मे बी प्रेशियस टू समवन एल्स। प्रेशियस मीन्स वेरी वैल्यूएबल। ऐसा मत सोचिए कि जो हमारे लिए अगले यानी कि गंदा है, बुरा है, वो किसी और के लिए बहुत प्रेशियस भी हो सकता है, क्योंकि वो जो बुरी औरत है वो उस झोपड़ी में उसके पति के साथ रहती थी, राइट। तो उसकी मेमोरी थी उस हट के अंदर, सो वो सोचती थी कि मैं जीऊँगी भी इस हट में और अगर मैं अपनी आखिरी सांस भी लूँगी तो इसी झोपड़ी में लूँगी। इसीलिए उस बुढ़ी औरत के लिए ये जो हट है वो वेरी स्पेशियस थी, प्रेशियस थी, राइट। सो राजा ने क्या कहा, डोंट फॉरगेट दैट सीम्स अगली टू अस मे बी प्रेशियस टू समवन एल्स। हमें जो गंदा लगता है वो किसी और के लिए प्रेशियस भी हो सकता है। द पीपल देन रियलाइज्ड व्हाई द किंग वाज सो हाईली रिस्पेक्टेड। फिर लोगों को पता चला कि किंग यानी कि राजा विक्रमादित्य क्यों लोगों में इतने लोकप्रिय और माननीय थे। सो देखा आपने, वो राजा थे, राइट। तो राजा तो कुछ भी कर सकते थे, अगर एक बार मनाने से वो बूढ़ी औरत नहीं मानी तो फिर वो साम दाम दंड के किसी का भी यूज करके उसकी हट को वहां से हटा सकते थे। लेकिन राजा ने सिर्फ अपनी पैलेस की ब्यूटी के बारे में सोचा नहीं, बल्कि उस बूढ़ी औरत की फीलिंग्स के बारे में भी सोचा, राइट। तो उन्होंने मना कर दिया कि ठीक है कोई बात नहीं, वो हट जहाँ पर है वहीं पर रहने दो, क्योंकि जो चीज़ हमारे लिए अगली है वो किसी और के लिए प्रेशियस भी हो सकती है। और जब इस बात का पता पूरे किंगडम में चला तो लोगों के प्रति राजा के लिए जितना प्यार, आदर, सम्मान, राइट, वो सब था, वो और कई गुना ज़्यादा बढ़ गया, राइट। Adapted from stories about King विक्रमादित्य। ये जो स्टोरी है, ये जो ग्राफिक स्टोरी है, ये कहाँ से ली गई है, तो ये स्टोरी विक्रमादित्य की जो स्टोरीज है, राइट, उसमें से ली गई है। आई होप यू एंजॉयड द स्टोरी। दिस इज अ वेरी ब्यूटिफुल एंड शॉर्ट स्टोरी टेलिंग सो मेनी थिंग्स टू अस। ओके, सो आप सबको ये स्टोरी अगेन रीड करनी है। अगेन स्टोरी की समरी छोटे जानेंगे, स्टोरी में अगर आपको कुछ नहीं भी समझ में आया तो उसके डिस्कस करेंगे। ओके, सो हियर्स आर आवर वर्ड्स। सो हमारा पहला हार्वर्ड है राजा का नाम विक्रमादित्य, इसकी स्पेलिंग और इसका प्रोनाउंसिएशन प्रॉपरली आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। विक्रमादित्य, नेक्स्ट हार्ड वर्ड इज जस्टिस। जस्टिस यानी कि न्याय, द एक्ट ऑफ बीइंग फेयर एंड राइट। काइंडनेस यानी कि उदारता। प्रॉब्लम यानी कि समस्या। किंगडम यानी के साम्राज्य। प्रेज यानी के प्रशंसा। डिसाइड यानी के निर्णय करना।
கேட்கும் தென்னார் मिनिस्टर मतलब मंत्री, मिनिस्टर यानी मंत्री एंड इम्पोर्टेंट ऑफिसर ऑफ द कोर्ट या फिर किंगडम। मेजर यानी कि नापना। लेबरर्स यानी कि मजदूर। Means choking. Spoil
spoil spoil यानी कि गंदा करना. constructed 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 यानी कि बांधना. कुछ build करना. receive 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 यानी कि पाना. punishment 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 यानी कि दंड. accept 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 यानी कि again स्वीकारना. let in the sense of let here let means the person who is no more means dead. matter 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 means mamla. generous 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 means जो सामान्य से अधिक उदारतावादी हो उसे क्या कहते हैं. generous wise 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 यानी के बुद्धिमान. ugly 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 means गंदा. precious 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 means बहुत ही valuable कीमती. realized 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 यानी के ज्ञात होना महसूस होना right किसी चीज का एहसास होना उसको कहते हैं realized. respected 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 यानी के माननीय. respected means माननीय. so write down the hard words in your book. okay students we are moving forward to the glossary words. Justice means the act of being fair and right. Laborers means people who work hard. Minister means an important officer. And let here a person who is no more or dead. Precious means very valuable.
lesson we will discuss again about this lesson further. Okay, आपको जो भी समझ में ना आया हो वो आप नेक्स्ट लेसन में समझ लेना ठीक से, ठीक है? सो दिस इज टाइम फॉर होमवर्क. अभी आपको होमवर्क में क्या करना है, आपको ये जो हार्ड वर्ड्स है और ग्लोसरी वर्ड्स है उसे अपनी रफबुक में लिखना है और उसे लर्न करना है विद स्पेलिंग्स एंड मीनिंग्स. ओके, सो टुडेज होमवर्क इज हार्ड वर्ड्स एंड ग्लोसरी वर्ड्स. आपको लिखना ही है लेकिन अगर आप भी लिखेंगे तो आपको और ज्यादा अच्छी तरीके से हार्ड वर्ड्स और ग्लोसरी वर्ड्स याद रखना है. ओके, सो योर होमवर्क इज लर्न एंड रीड हार्ड वर्ड्स एंड ग्लोसरी वर्ड्स ऑफ दिस लेसन इन योर बुक एंड फेयर नोटबुक. ओके स्टूडेंट्स, सो सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन स्टे होम, स्टे सेफ, सी यू.